ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਨ ਹੈ ਨਾ ਸੂਖਸ਼ਮ ਹੈ, ਇਸ ਤੇ ਸੂਖਸ਼ਮ ਮੈਲ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ, ਸੋਚਣੀ ਦੀ, ਯਾਦਾਂ ਦੀ। ਗਲਤ ਸੋਚਣੀ ਮਨ ਦੀ ਮੈਲ ਹੈ, ਗਲਤ ਵਿਚਾਰ ਮਨ ਦੇ ਮੈਲ ਹੈ, ਗਲਤ ਸੋਚਣੀ ਮਨ ਦੀ ਮੈਲ ਹੈ, ਗਲਤ ਯਾਦਾਂ ਗਲਤ ਚਿੰਤਨ ਮਨ ਦੀ ਮੈਲ ਹੈ। ਮਨੁੱਖ ਗਲਤ ਚਿੰਤਨ ਕਰ ਸਕੇ, ਗਲਤ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਸਕੇ, ਗਲਤ ਸੋਚ ਸਕੇ, ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਵੀ ਭਰਮਾਰ ਹੈ ਚਾਰੋਂ ਪਾਸੇ। ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਵੀ ਸੂਖਸ਼ਮ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਤਰੰਗਿਤ ਨੇ, ਅੰਦੋਲਿਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਹਿਰਦੇ। ਸਿਰਫ ਐਸੀ ਮੈਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਮੈਲੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਾਡਾ ਮੂੰਹ ਮੱਥਾ ਮੈਲਾ ਆਉਂਦਾ, ਬਲਕਿ ਐਸੇ ਵੀ ਬਾਹਰ ਵਿਚਾਰ ਪਏ ਨੇ ਸਾਡਾ ਮਨ ਮੈਲਾ ਆਉਂਦਾ, ਛੂੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਟੱਚ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਵਿੱਚ ਜੁਆਰੀ ਰੋਜ਼ ਜੂਆ ਖੇਡਦੇ ਹੋਵਨ ਔਰ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਖੇਡਦੇ ਹੋਵਨ, ਅਗਰ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਸੰਤ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਜੂਆ ਖੇਡਣ ਦਾ ਖਿਆਲ ਆ ਜਾਏ। ਅਜਾ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਰਾਬੀ ਰੋਜ਼ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਂਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਰਾਬਖਾਨੇ, ਅਗਰ ਉੱਥੇ ਮਨੁੱਖ ਜਾਵੇ ਔਰ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਜਾਵੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਰਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖੇ, ਵੇਖਦਿਆਂ ਵੇਖਦਿਆਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪੀਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਉੱਥੇ ਵਿਚਾਰ ਹੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ, ਉੱਥੇ ਸੋਚਣੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਯਾਦਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਕੁਸੰਗਤ ਤੋਂ ਬਚੋ। ਕੁਸੰਗਤ ਬੁਰੇ ਮਨੁੱਖ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਬੈਠਣਾ, ਤਨ ਕਰਕੇ ਮਨ ਕਰਕੇ ਬੁਰੇ ਵਿਚਾਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦੇਣਾ ਮਨ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਫਿਰ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾਂ, 10,000 ਮਨੁੱਖ ਸਤਸੰਗ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਣ, ਤਨ ਸਤਸੰਗ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਮਨ ਕੁਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਮੇਂ ਮਨੁੱਖ ਸਤਸੰਗ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਕੁਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਗੁਸਤਾਖੀ ਮਾਫ, ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਗਲਤ ਹੋਵੇ, ਪ੍ਰਭੂ ਕਰੇ ਗਲਤ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਪੰਚ ਦਸੀ ਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖਿਆ, 10,000 ਸਤਸੰਗੀ ਬੈਠੇ ਹੋਵਨ ਤੋ ਮਾਨਸਿਕ ਤਲ ਤੇ ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੋ ਸਤਸੰਗੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਮਨ ਦੇ ਤਲ ਤੇ ਕੁਸੰਗਤ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ। ਤਨ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਚ ਬੈਠਾ, ਮਨ ਕੁਸੰਗਤ ਦੇ ਚ ਬੈਠਾ, ਗਲਤ ਵਿਚਾਰ ਚੱਲਦੇ ਪੈਣ, ਗਲਤ ਸੋਚਣੀ ਚੱਲਦੀ ਪਈ। ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸੱਜਣ ਨੂੰ ਹਟਾਇਆ, 4-5 ਦਿਨ ਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਰਿਹਾ ਔਰ ਬੜੀ ਜਾਨ ਖਾਂਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਦਰ ਗਲਤ ਵਿਚਾਰ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਢਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ? ਕਿ ਤੇਰੇ ਗਲਤ ਵਿਚਾਰਾਂ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਕਿ ਮੈਂ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸ਼ੁਭ ਵਿਚਾਰ ਗਲਤ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢਣਗੇ, ਸ਼ੁਭ ਚਿੰਤਨ ਮਾੜੇ ਚਿੰਤਨ ਨੂੰ ਕੱਢੇਗਾ। ਤੂੰ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਛਾ ਕਹਿੰਦੇ, ਜਿਸ ਵਕਤ ਤੁਸੀਂ ਕਥਾ ਕਰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਮੈਂ ਨੌਕਰੀ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਤੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠ ਕੇ ਚਿੰਤਨ ਕਰ, ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ। ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪਖੰਡ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਰੋਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਵੀ ਦੇਖਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਹਿੰਦੂ ਵੀਰ ਹੈ, ਹਿੰਦੂ ਸੱਜਣ ਹੈ, ਵੀ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੌਣ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਕੱਪੜਾ ਮੈਲਾ ਹੋਵੇ, ਕੌਣ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਮੈਲਾ ਹੋਵੇ, ਕੌਣ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਮੱਥਾ ਮੈਲਾ ਹੋਵੇ? ਪਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਉਸਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਤੂੰ ਇਤਨਾ ਘਬਰਾ ਵੀ ਨਾ, ਇਤਨਾ ਦੁਖੀ ਵੀ ਨਾ ਹੋਏ, ਗਲਤ ਵਿਚਾਰ ਸਾਰਿਆਂ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਕੁਸੰਗਤ ਸਾਰਿਆਂ ਚੱਲਦੀ, ਤੂੰ ਚਿੰਤਾ ਨਾ ਕਰ। ਗੁਰੂ ਦਾ ਦਾਮਨ ਪਕੜ ਤੇ ਜਪ ਕਰ। ਤਨ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸਤਸੰਗ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ, ਗੁਸਤਾਖੀ ਮਾਫ, ਮਨ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਕੁਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ, ਮਨ ਦੇ ਤਲ ਤੇ ਕੁਸੰਗਤ ਚੱਲਦੀ ਹੈ।
इस वास्ते मन की मैल कुछ होर है, तन की मैल कुछ होर है। हर जगह ऐसी मैल है, कपड़े मैले हो सकते हैं, उम्मीद है फिर मैनू माफ करोगे, कपड़े गुरुद्वारे भी मैले हो सकते हैं, मैल तो होंगी कला विच। रोज रोज उही कपड़े तुसी गुरुद्वारे पा के आओ, बदले ना, बदलो ना, दो चार दिन देखो कपड़े मैले हो गए कि नहीं, गुरुद्वारे भी मैले हो जाने। सत्संग दे च बैठा गुरुद्वारे बैठा होया भी मन मैला होंगे, ये भी मैरज करते हैं। इस वास्ते सत्संग दे च बैठा होया मनुख जरूरी नहीं कि सत्संग दे च बैठा होवे, कई दफा तो कुसंगत कर रहे हैं। मैले विचार मन की मैल है, मैली सोचनी मन की मैल है, मैलियां यादा मन की मैल है, धन जोबन प्रभुता का अहंकार मन की मैल है। कि हुण जिसका मन मैल है तो सतगुरु कहिंदे ने मन मैले सब किछ मैल, तन धोते मन हच्छा ना होए। मैनू कहण देना, मैं माफी बार बार मंगदा पिया, मन मैले सब कुछ मैला, मन मैला है यदि कथा कीती हुई भी मैली है, मन मैला है यदि कथा सुनी हुई भी मैली है, मन मैला है यदा कीता हुआ पाठ भी मैला, यदा दान भी मैला, यदा पुण भी मैला, यदा परोपकार भी मैला, मन मैले सब कुछ मैल। इधर सत्संगत विच बैठना भी मैल है, क्योंकि कुसंगत कर रहे हैं, गलत सोच रहे हैं, गलत यादा चल रही हैं। सत्संग अगर कोई करता है, बैठा है सत्संग विच, बस सिर्फ गुरु नूं सुन रहा है, अंदर होर कोई विचार नहीं चल रहे। कीर्तन सुनिया करो, रागिया नूं ना सुनिया करो, गुरु नूं सुनिया करो, कीर्तन गुरु दा है, वह शब्द ते गुरु दा है, रागिया दा ते रंग रूप है, रागी ते साज दी तरह ने, जिवें बाजिया दा रंग रूप है, तबले दा रंग रूप है, रागिया दा रंग रूप है, तुसी जुड़ो शब्द नाल और पूरी एकाग्रता नाल सुन जुड़ो। सारी रागिया नाल जुड़दे ने गुरु नाल, ते कोई कोई जुड़ता है, सारे ही साजा नाल जुड़ते हैं, वाजिया नाल जुड़ते हैं, गुरु नाल ते कोई कोई जुड़ता है। ये भी मैं अर्ज सुन, सारे रागियां दी आवाज नाल जुड़ते हैं, गुरु दी आवाज नाल ते कोई कोई जुड़ता है, उहदी आवाज बड़ी सुंदर है, और पुरखा तू कदी आख भी सही, शब्द बड़ा महान है, शब्द तो मैनू बड़ी कुछ प्राप्ति हुई है, कोई नहीं, उहदा कंठ बड़ा सुंदर है, वाजा बड़ा गजब का वजांदा है, तबले की धुन बाकमाल है, दस्तार बड़ी सोहनी सजांदा है, स्टेज पर बैठा हुआ चंगा लगता है। यह भी मैं लोगों को सुन हैरान हो जाता, रागियां नूं देखण आउंदे ने, रागियां नूं सुनण आउंदे ने, कौन गुरु नूं देखण आउंदा है ते कौन गुरु नूं सुनदा है। सत्संग विच बैठ के कुसंगत चलती रहती, मन मैले सब कुछ मैला, रागियां दी महिमा ते बन जांदी है, जीवन विच गुरु दी महिमा नहीं बनती। धनवाद करिए रागियां दा ठीक, और ओही हिरदा धनवाद कर सकता है जिसने रागी कोल कीर्तन सुनिया है ते इंज सुनिया जिवें गुरु नूं सुन रहे, शब्द नाल सुरत जुड़ गई है। चलो साज दा भी धनवाद, तबले का भी धनवाद, रागी का भी धनवाद। इस भांडे चो सानू भोजन मिल गया, इस भांडे का धनवाद, पर भुख भांडिया नाल नहीं मिटती, भोजन नाल मिटती है। आत्मक आनंद रागियां तो नहीं मिलेगा, गुरु के शब्द तो मिलेगा। तो शब्द नू ते कोई कोई सुनता है, सब रागियां नू सुन देने, शब्द नू ते कोई कोई सुनता है, सब गुणी ज्ञानियों को सुन देना। यह भी मैं अर्ज करते हैं, यही कारण है, होंदा कुछ भी नहीं है। फिर मन मैले सब कुछ मैला।
मन मैला है, इहदे सारे धार्मिक कर्म कीते हुए मैले। जैसे तो ये ना कि कपड़ा रोज रोज मैला ही होंदा जा रहा, मैला ही होंदा जा रहा, मैल वद्दी जा रही है। मन तो ये ना, मन तो वो किस तरह तो शब्द लागो, साबण ते पानी लाना पैंदा है, कपड़े नु शब्द लगाना पैंदा है मन नु, पर मन शब्द दे नेड़े जांदा नहीं, शब्द ते मन दे नेड़े आउंदा है, मन शब्द तो बचदा है, एक पासे हो जांदा है। पता है क्यों? मानसिक तल ते एक नियम काम करदा है, बहुत समय तक मनुख मैल विच रवे ते मैल विच रहने की आदत भी बन जाती है। उस सूअर मैल विच रहिंदा है, मैल विच रहने की उसकी आदत बन गई, उन्हें निर्मल थान नहीं चंगी लगी। कौवा कहां कपूर चराए, कह बिसियर को दूध पियाए। कौवे दे मुंह विच भी गंद आती है, कहें कहें भी करता है, बोलना भी गंदा है। इहदे मुंह च असी कपूर नहीं देख सकते, सुगंधी नहीं देख सकते। आदत है सूअर दी, चिक्कड़ दे चरण दी। गाथा है भगत माल देच, प्रहलाद प्रभु नूं फरियाद करदा है, मेरे सारे नगरी दे वासियां नूं अपने चरणा नाल जोड़, बैकुंठ धाम बख्श। सूअर नूं वेख के बड़ी चिंता मन विच पैदा हुई प्रहलाद दी, गंदगी च बैठा है। सूअर नूं प्रहलाद कहिंदे ने, तरस आउंदा है। बड़े जिहड़े सूक्ष्म बिरती दे बंदे हो जांदे ने, उन्हां कीड़े मकोड़ियां ते भी तरस आउंदा है, पशुआं ते भी आउंदा है कि की जिंदगी बतीत कर रहे ने, कुछ भी नहीं है। ते सूअर नूं मुखातब होके कहिंदे ने, भई देख सूअर, मैं परमात्मा अगों प्रार्थना कीती है, तैनूं भी बेकुंठ दे लै चलांगे। सूअर ने यह आख्या, उनकी अपनी मन की सोचनी, अपनी मन दियां ही गल्लां ने जिसनों भगत लोग इस ढंग नाल बयान कर देंगे। सूअर ने यह आख्या, भगत जी उत्थे चिक्कड़ मिलेगा, गंदगी मिलेगी, जे मिलती है तो आप चलना नहीं, तो नहीं उत्थे की करना चाहते। बहुत लंबे समय तक झूठ दे, फरेब दे, ठगियां दे, पाप दे, लोभ दे, काम दे, हंकार दे रहा हो मनुख, तो मन की आदत बन जाती है हंकार दे रहना, लोभ दे रहना, काम दे रहना, पाप दे रहना, ठगियां दे रहना, बेईमानी दे रहना, आदत बन जा, आदत बन जा। क्योंकि इतनी गुरु नानक देव जी महाराज ने बड़ी प्रबल दलील दिती है। समा भावें आने लगा, मुखवाग के अर्थ भी मैं थोड़े सामने रखने ने। साहब कहते राती होवन कालिया सुपे दा सेवन, काली बोली रात होवे मसिया दे, पर चिटियां चीजा ते चिटियां ही रहिंदियां ने, कालियां नहीं आउंदियां। रात दी तारीखी, रात दी स्याही चिटियां चीजा नूं स्याह नहीं करदी। देहो बग्गा तप्पे गणा कालियां काले वन, चिट्टा दिन चढ़िया है, बग्गा दिन चढ़िया है, पर कालियां चीजां ते कालियां। दिन दी सफेदी, दिन दी चिट्याई कालियां चीजां नूं चिट्टा नहीं कर।